आपने कभी सोचा है कि जब हमें भूख लगती है तो हमारे पेट से ग्रोलिंग की आवाज क्यों आती है? ये कोई एम्बेरसमेंट नहीं, ये साइंस है। इस आवाज को कहते हैं बोर्बोरिग्मी। जब हमारा पेट और इंटेस्टाइन्स आपस में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, जिसे कहते हैं पेरिस्टाल्सिस, तो वो फूड, लिक्विड और एयर को अंदर पुश करते हैं। जब पेट खाली होता है और ये मूवमेंट होती है तो हवा और डाइजेस्टिव जूसेस के मिक्स होने से ये आवाज निकलती है। ब्रेन एक हार्मोन रिलीज करता है जो पेट को सिग्नल देता है दैट्स इट, टाइम फॉर फूड। इससे स्टोमक और इंटेस्टाइन्स तुरंत रिएक्ट करते हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये आवाज सिर्फ भूख के टाइम नहीं होती, डाइजेशन के टाइम भी होती है, लेकिन वो इतनी ऑडिबल नहीं होती। दैट्स द साइंस बियॉन्ड योर स्टोमक ग्रोलिंग। सब्सक्राइब एंड फॉलो फॉर मोर सच वीडियोस।